तो भाई इसे चलो लेके निकलते हैं। सबसे पहले आप लोग को बता दें, आप लोग बार बार कमेंट करते हो यार इसकी पूरी सेटअप देख करके ये BS6 नहीं है। तो भाई इस वाली बाइक का A to Z सारा डिलीवरी व्लॉग से लेकर मॉडिफिकेशन आज तक जितना भी मॉडिफिकेशन हुआ है सबका प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाके चेकआउट करो। मस्त आवाज़ भाई इसका फट जाता है। अभी मे भी GoPro के माइक से आप लोग को नहीं सुनाए थे, आगे चल के हम लोग जब फ्लाई बाय वगैरह लेंगे तब आप लोग को अच्छे से सुनाई देगा भाई इसका वॉइस वगैरह। आवाज़ में आप देख रहे हो ना बहुत ज़्यादा चेंज आता जा रहा है। बहुत ज़्यादा चेंज भाई, बहुत ज़्यादा। मतलब एक समझ जाओ अगर ग्राफ पे प्लॉट करोगे ना इसकी वॉइस को तो जीरो से होते हुए थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा एंड थोड़ा सा बढ़ के एक पॉज आएगा जहाँ पे उतना ही तक रहेगा, फिर उसके ऊपर थोड़ा सा बढ़ेगा एंड उसके बाद फाड़ देगा भाई। ग्राफ एकदम स्ट्रेट लाइन खड़ा हो जाएगा। जैसे सुनो आप लोग आवाज़ पीछे तो भाई पूरा हेवी आवाज़ कर रहा है। तो भाई अभी एक बार देखो फर्स्ट गियर से लेके एंड तक खींच के दिखाते हैं आप लोग को। देख रहे हो ना क्या चीख रही है बाइक, क्या ही खतरनाक वाली खींचती है भाई और खतरनाक वाली चीख मारती है। जैसे देखो अभी नॉर्मल चल रहे हैं, भैया बहुत ज़्यादा खतरनाक आवाज़ भाई, बहुत ज़्यादा। तो भैया चलो हेलमेट लगा लिए अपन, इसका फ्लाई बाय देंगे थोड़ी सी स्पोर्ट्स बाइक जैसा स्पोर्ट्स बाइक में आप लोगों ने देखा होगा फर्स्ट गियर पे ज़्यादा खींचते हैं। ऐसे तो खींचना नहीं चाहिए रॉयल इनफील्ड को, लेकिन बट एक बार पूरा आवाज़ खोल कर इसका दिखाते हैं। कोई नहीं है, ये ऐसा कुछ साउंड आता है भाई इसका। और अभी देखो नॉर्मल हो जाएगा। अभी तो क्लच दबाए हैं इसलिए नॉर्मल हुआ है, लेकिन अगर देखो अभी मैं लो RPM में चलाऊंगा तो ऐसा देखो लो RPM में चल रही है गाड़ी, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अराउंड 30-40 आप लोग लो RPM में चलाओ, लेकिन जैसे ही गियर कम होगा या हार्श रेव होगा भैया तब तो ख़तरनाक वाला। इनिशियल्स काफ़ी तगड़े आते हैं, इनिशियल में उतनी आवाज़ नहीं फटती है, लेकिन भाई हाई रेव पे तो तहलका तबाही। जैसा देखो अभी नॉर्मल चल रहा है, थोड़ा सा रेव हुआ आगे फटना चालू, और फुल रेव में तो और ख़तरनाक। तो 100+ लगता है, कितना स्पीड हो गया भाई, बहुत ज़्यादा। मतलब यार क्या बताऊँ, इसका अलग ही फील है 100 का। स्पोर्ट्स बाइक के 100 तुरंत हो जाता है, लेकिन इनका जब 100 हुआ यार रॉयल इनफील्ड का, मतलब बुलेट का स्टैंडर्ड का, तब तो भैया लगता है कि कंट्रोल ही नहीं हो पाएगा। चलो एनीवेज, ये तो खाली रोड मैंने देखा इसलिए किया, आप लोग ऐसा बिल्कुल ट्राई मत करना। बाकी अब आराम से चलेंगे, उतना ज़्यादा अब हार्श रेव मैं नहीं करने जा रहा भाई इंजन को, क्योंकि एक बार फ्लाई बाय काफ़ी होता है। अब नहीं करना है, अब नॉर्मली चलेंगे हम लोग।
बाकी आवाज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओ, आप लोगों को इसका आवाज़ कैसा लगा भैया। होपफुली आप लोगों को पसंद भी आया होगा इसका आवाज़, क्योंकि यार बहुत कोई कमेंट करते हैं कि कौन सी साइलेंसर है यार। लॉन्ग पंजाब पतले मुंह वाला लंबा साइज़ में लगा हुआ है, और लिंक वगैरह मेरे पास नहीं है, ऑफलाइन स्टोर से लिया गया है। इनफैक्ट जिनका बाइक है उन्हें गिफ्ट मिला है ये वाला एग्जॉस्ट। तो बाकी हम लोगों ने सी बैंड लगाया है, जिसमें ऑटो सेंसर लगाने का ऑप्शन नहीं है। ऑप्शन पता नहीं, एक बार देखना पड़ेगा, क्योंकि 2 सी बैंड पाइप आ गए हैं। सी बैंड पाइप एक आता है BS6 के लिए जिसपे ऑटो सेंसर लगाने का ऑप्शन दे दिया गया, एंड एक आता है नॉन BS6 के लिए जिसमें ऑटो सेंसर नहीं आता है। बाकी बात अभी हम लोग दिखाते हैं, फिर आराम से अपन लोग वीडियो एंड करेंगे। तो भाई देखो, इसका जो सी बैंड है उस पर कहीं पे ऑटो सेंसर लगाने का ऑप्शन नहीं है। बाकी सिस्टम तो आप लोगों ने देखा, और आप लोग बोलते हो BS6 नहीं है, तो देखो ये वाला जो मोटर, ये पोर्शन देख रहे हो, ये पोर्शन आपको सिर्फ BS6 में ही मिलेगा, इतना पोर्शन। ये FI 350, बाकी नंबर वगैरह सर्च करके आप लोग देख भी सकते हो। चलो, होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। हमें 100K हिट करना है भाई। क्वेश्चंस अपने जितने सारे आपके क्वेश्चंस है कमेंट सेक्शन में बताओ हमें। A to Z हम लोग सारा का मतलब सारा कलेक्ट करके वीडियो निकाल देंगे अराउंड 1 से 2 वीक में। अगर आप लोग जल्दी कमेंट करते हो और भाई हमें 100K पहुंचाओ, तब ना मज़ा आएगा। चलो वीडियो एंड करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड कीप सपोर्टिंग।